बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। उम्मीद है मेरे तमाम भाई खैर सुनो। मैं थोड़ा भाई मोहम्मद असलम भाई लुड्डन मंडी का विजिट करावांगे। तो उस तो पहले मेरी छोटी जी गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करो, सबसक्राइब करो, बैल आइकन प्रेस करो कि हर आने वाली नवी वीडियो का नोटिफिकेशन थोड़े तक बआसानी पहुँच सके। चेक कर सकते माशाल्लाह तो छोटे बरबरी टेढ़े जानवर खड़े ने। तो नर भी तो मादियाँ भी तो इन्हों का भी मजीद तो रेट तो इन्हों उम्र पूछ के दसांगे इंशाल्लाह। चेक कर सकते हो। अगर कोई भी भाई इन्हों को जानवर खरीदना चाहे तो अपनी जिम्मेदारी से ही खरीद सकता है। मेरा काम है भाइयों तक वीडियो पहुँचाना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। की हाल चाल है? ठीक भाई। अच्छा भाई ये अपने को कितने जानवर खड़े ने? 16 नाग ने भाई। 16 नाग ने। नर कितने मादियाँ कितनी है? 12 बकरे ने, 4 पट्ठा ने। पट्ठा और 4 अलग थे। अच्छा ये सारे बकरे ने? सारे बकरे वाली पट्ठा ने सारी। तो इन्हों का की रेट कर रहे हैं? रेट भाई मंगे भाई बहुत ज़्यादा है। मोहब्बत वाला रेट लाओ ना, कोई बंदा खरीद भी सके। फाइनल भी ज़्यादा और मोहब्बत भाई मोहब्बत थी जी नहीं कितनी फुल मोहब्बत दस आते? हाँ घाट वाद ना पूरे 18 18 दे। तो यह पट्ठा का भी विच रेट दसा जे ना? पट्ठा अगर सारे बजे सारे ही बात मिले अगर कट्ठा ज़्यादा पैसे 5 अच्छा पट्ठा ही विच यानी कि 18 ठीक हो गया जी। तो अपना रब्ता नंबर दस 0305 0305 50 64 463। एक और भाई को इन्हों को भी छोटे खलड़े जानवर इन्हों का भी रेट मजीद तो उम्र भी पूछने हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। की हाल चाल है? ठीक जी, तुम सुनाओ। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा कितने जानवर हैं अपने? अपने जानवर ने 11 ते नार कितने ते मादियाँ कितनी? सारे नार ने। सारे नार ने। हाँ। ते इन्हों का की रेट कर रहे हैं? रेट 13,500 13,500 ते होर कोई मोहब्बत? और मोबाइल फाइनल 11,500 11,500 यानी कि 11,000 मिल जाएंगे? नहीं फाइनल 11,500 11,500। अच्छा अपना रब्ता नंबर दस। 0307 7311 7311 095 095 जी। ये व्हाट्सअप नंबर है इस? बिल्कुल है ये। ठीक हो गया। एक और भाई कोल भी आए इन्हों को माशाल्लाह छोटे बरबरी बच्चे खड़े ने। इन्हों की उम्र ते इन्हों की कीमत भी पूछ के दसने जी। चेक कर सकते जी। अस्सलाम वालेकुम। की हाल चाल ने? अच्छा जी अपने को 4 खलन जानवर इन्हें की रेट कर रहे हैं? 15,000 रुपया। और ही मोहब्बत है किन्नी कर दोगे? 13,000 ठीक हो गए जी। भाई का रेट वैसे दूसरों की निस्बत कम ही है। अच्छा अपना रब्ता नंबर दस। 0305 0305 730 2530। एक और भाई को इन्हों को माशाल्लाह बड़े बकरे खड़े ने कुर्बानी तो लगन वाले। मजीद इन्हों की उम्र तो इन्हों रेट भी पूछ के दसने। अस्सलाम वालेकुम। की हाल चाल ने? अच्छा अपने बकरे मुँह किवें ने? पक्के खीरे ने? खस्सी ने कि आंडी ने? आंडी ने तिन्ने ही। ठीक हो गया। तो की कीमत इन्हें दी कर रही है? 65 बड़ा ज़्यादा है। को मुहब्बत वाले रेट लगा पूरा 60 में। लेकिन इन्हों का रेट 65 की बजाय पूरा 60 कर रहे हैं। मजीद इन्हों का रब्ता नंबर भी लैके दे देने। अच्छा अपना रब्ता नंबर दस दे। 0303 73 66 181। एक बार फिर भाई दस देने कि जोड़ा भाई भी खरीदना चाहे अपनी जिम्मेदारी से ही जानवर खरीद सकता है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करो, सबसक्राइब करो, बैल आइकन प्रेस करो कि हर आने वाली नवी वीडियो का नोटिफिकेशन थोड़े तक बआसानी पहुँच सके।